यावल शहरातील भुसावळ रोडावर असलेल्या श्री स्वामी समर्थ केंद्रात दानपेटी कोणीतरी अज्ञात चोट्याने फोडली आहे ही दानपेटी फोडल्याची घटना रविवार दिनांक दोन जून रोजी रात्री निदर्शनास आली तेव्हा या प्रकरणी यावल पोलीस ठाण्यात दिनांक तीन जून सोमवार रोजी सकाळी आठ वाजता तक्रार देण्यात आली आहे जी हां मॉडर्न इंग्लिश मीडियम स्कूल जो है यावल शहर का मॉडर्न और अनोखा स्कूल आधुनिक तरीके से खेल खेल में आपके बच्चों को एजुकेट करने वाला और बेहतर भविष्य के लिए तैयार करने वाला इंग्लिश मीडियम स्कूल जहां हमारे क्वालिफाइड टीचर्स खेल खेल में आपके बच्चों को देते हैं कम्प्लीट एजुकेशन साथ ही एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग जैसे डांस एक्टिविटीज स्पोर्ट्स एक्टिविटीज ग्रुप डिस्कशंस मोटिवेशनल स्पीचेस और अन्य कई प्रकार की प्लेइंग एक्टिविटीज द्वारा होता है आपके बच्चे का संपूर्ण विकास यानी पढ़ाई भी खेल भी और पर्सनैलिटी डेवलपमेंट भी साथ ही अन्य कई विशेषताएं जैसे स्मार्ट क्लासेस हाईली क्वालिफाइड टीचर स्टाफ कंप्यूटर एजुकेशन बच्चे के सुरक्षित आने जाने के लिए एक्सलेंट ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज शारीरिक विकास के लिए विशाल मैदान बच्चों में स्टेजरिंग बढ़ाना सभी प्रकार के इंडोर आउटडोर गेम्स प्योर आरो ड्रिंकिंग वाटर इंग्लिश बोलने पर विशेष ध्यान कमजोर छात्र के लिए विशेष व्यवस्था छोटे छोटे बच्चों की देखभाल के लिए केयर टेकर हम ख्याल रखते हैं बच्चों की पढ़ाई खेल और रुचि में उचित संतुलन बनाए रखने का इतनी सुविधाएं इतना समर्पण और कहा तो अपने बच्चे के उज्जवल भविष्य के लिए आज ही एडमिशन कराए मॉडर्न इंग्लिश मीडियम स्कूल में एडमिशन के लिए कांटेक्ट करें एट थ्री टू नाइन फाइव सिक्स फाइव नाइन सिक्स जीरो नाइन नाइन सेवन जीरो टू एट जीरो या फिर विजिट करें हमारा कैंपस मॉडर्न इंग्लिश मीडियम स्कूल यावल न्यू व्यास नगर बिहाइंड पेट्रोल पंप फैजपुर रोड यावल लेकिन जल्दी करे सीट्स आर लिमिटेड आज ही एडमिशन कराए मॉडर्न इंग्लिश मीडियम स्कूल यावल जहां हर विद्यार्थी है खास एक ऐसी जगह जहाँ सीखने को मिलता है हर दिन कुछ नया कुछ क्रिएटिव मॉडर्न इंग्लिश मीडियम स्कूल यावल में आपको मिलता है शिक्षा संस्कार और अनुशासन का अनोखा संगम जो आपके बच्चों को तैयार करता है बेहतरीन जीवन के लिए थैंक यू यावल शहरातून घुसावळकडे जाणाऱ्या रस्त्यावर फालकनगर आहे या फालक नगरजवळ श्री स्वामी समर्थ केंद्र आहे या केंद्रात ठेवलेली दानपेटी कोणीतरी अज्ञात चोटाने फोडली यात सुमारे दोन ते अडीच हजार रुपयेची रोकड होती ती चोरी झाल्याचे प्रथमदर्शनी निदर्शनास येत आहे तर याबाबत पोलिसांना माहिती देण्यात आली यावर पोलीस त्या ठिकाणी दाखल झाले व त्यांनी या भागाची पाहणी केली आहे या श्री स्वामी समर्थ केंद्रातून अजून काय चोरीला गेले आहे याची माहिती आता काढली जात आहे तर येथे दानपेटी फोडून त्यातील रोख रक्कम चोरी गेल्याबाबतची तक्रार पोलिसांकडे देण्यात आली आहे एकूणच श्री स्वामी समर्थ केंद्रात दानपेटी फोडल्याने या संपूर्ण फालकनगर भागात खळबळ उडाली आहे